वेलकम बैक न्यू अनदर वीडियो। दोस्तों अभी के टाइम में बहुत सारे बंदों को फेसबुक में एक एरर देखने को मिल रहा है। वो एरर क्या दोस्तों, वो एरर दोस्तों उनको ये देखने को मिल रहा है, वो जैसे ही मतलब फेसबुक पे कोई भी वीडियो प्ले कर रहे हैं, ये देखो इसकी आवाज़ आ रही है, लेकिन दोस्तों उनको क्या हो रहा है, फेसबुक में वो वीडियो देखते हैं उनको आवाज़ ही नहीं आती। साउंड की प्रॉब्लम उनको बहुत ज़्यादा फेस में देखने को मिलती है। तो दोस्तों अगर आपके पास भी एक फ़ोन है, आप भी फेसबुक जो बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं दोस्तों, अगर आपको भी उसमें जो साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, आवाज़ नहीं आ रही है किसी भी वीडियो में, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हैं। तो आज की सीट में दोस्तों वही बताऊंगा, लेकिन दोस्तों आपको कुछ नहीं करना, दो सेटिंग करनी, जिन दो सेटिंग आप इस प्रॉब्लम को इजीली सॉल्व कर सकते हो। ज़्यादा बड़ा मसला नहीं होता है, लेकिन बहुत सारे बंदे क्या होते हैं कि नहीं कर पाते हैं इसको ठीक। तो दोस्तों इस वीडियो को देख के आप उस प्रॉब्लम को चुटकी में सॉल्व कर दोगे। चलो फिर दोस्तों बताता हूँ, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए चैनल दोस्तों सब्सक्राइब, तुम्हारा भी दोस्तों ऐसी अपडेट ऐसी इन्फॉर्मेशन चैनल पर देता रहता है। दोस्तों इसके लिए आपको सबसे पहले मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या करनी है दोस्तों, आपने चले जाना है सीधा मोबाइल की सेटिंग में। ठीक है, सेटिंग में जाओगे दोस्तों कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा। दोस्तों इधर आपने नीचे जाना है, नीचे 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 दोस्तों ये देखो ऐप मैनेजर, इस पर आपने क्लिक करना है। ऐप मैनेजर पे जैसे ही क्लिक करोगे जैसा ऐप लिस्ट पे क्लिक करना है। ठीक है, ऐप लिस्ट पे दोस्तों जैसे ही क्लिक करोगे उसके बाद आपको क्या करना है, इधर दोस्तों आपने फेसबुक ढूंढ लेना। क्या ढूंढना, फेसबुक। ये रहा फेसबुक, इस पर आपने क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों इस पर क्लिक करोगे तो दोस्तों इधर आपने इधर दिखा आपको स्टोरेज और डाटा, जो आपने क्या करना स्टोरेज पे जाना है। इधर से आपने क्लियर की चीज़ का कर देना, क्लियर डाटा बिल्कुल भी नहीं करना। आपने क्या करना, फिर बैक चले जाना। पहली सेटिंग आप कर दो। दूसरी मोस्ट पर्सन दोस्तों आपने क्या करनी है, आपने दोस्तों चले जाना प्ले स्टोर में। ठीक, प्ले स्टोर में जाती दोस्तों इधर आपने क्या सर्च करना, सर्च करना फेसबुक। ठीक है, फेसबुक दोस्तों इधर आपने देखना आपका फेसबुक कहीं अपडेट तो नहीं मांग रहा, आपके फेसबुक में कहीं अपडेट तो नहीं आ रहा है। दोस्तों अगर अपडेट भी आता है तब भी हमें ग्लिच बग देखने को अक्सर मिलता रहता है। आपने क्या करना, अपने फेसबुक को अपडेट मार देना। तो दोस्तों ये प्रॉब्लम आपकी इजीली सॉल्व हो जाए। और फिर भी कोई प्रॉब्लम आपको थोड़ी बहुत देखने को मिलती है, एक बार अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करो, ऑन करो, तो दोस्तों ये प्रॉब्लम आपको 100% सॉल्व हो जाए। तो दोस्तों ये थी आज की छोटी सी वीडियो। लाइक चैनल पर नए चैनल तो सब्सक्राइब, मैं सिर्फ चैनल पर देता रहता हूँ।